अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, वेलकम है आपका डे के बीच। तो दोस्तों आज हम खेलने वाले हैं और अनबॉक्स करने वाले हैं स्लीपिंग डॉग्स को। तो इसको दोस्तों मैंने ख़रीदा है अपने Xbox 360 के लिए और आज हम इसको प्ले करेंगे। और दोस्तों मैं फ़र्स्ट टाइम खेलने लगा हूँ और नहीं और दोस्तों मैं फ़र्स्ट टाइम खेलने लगा हूँ, इसके लिए सॉरी। मैं फ़र्स्ट टाइम खेलने लगा हूँ और आज हम इसको खेल के चेक करेंगे ये कैसी है और इसको हम प्ले करेंगे अपने Xbox की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपको एक कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो इस वीडियो को, और वीडियो बताना कि कैसी लगी कमेंट में। तो चलिए अपने Xbox की तरफ चलते हैं। और दोस्तों ये मैंने अपने Xbox में स्लीपिंग डॉग को इंसर्ट कर दिया, आप ये देख सकते हैं इंस्टॉल का और प्ले नाउ का आ रहा था। हम जल्दी से इसको प्ले कर लेते हैं। और दोस्तों ये है मेरी जो साइड पे आपको नज़र आ रही है 8 GB, इसकी भी अनबॉक्सिंग मैंने की है, मेरे चैनल पर आप जाके देख सकते हैं। और ये हमारी गेम स्टार्ट हो रही है और ये दोस्तों कुछ इंटरफेस है कि और दोस्तों ये आ गया हमारे स्लीपिंग डॉग का लोगो। प्रेस स्टार्ट ओके कर देते हैं। अब देख सकते हैं प्रेस स्टार्ट, फर्स्ट टाइम सेटअप ओके। और ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा कर देते हैं, बस इतनी काफ़ी रहेगी। और चलते हैं हम। और एफएक्स वॉल्यूम बाकी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट करो, नेक्स्ट करते हैं। बैठ जाओ यहाँ। ओ आई यू स्केल। और दोस्तों इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं, ये इतना ही ठीक है, इसको ओके कर देते हैं। और ये दोस्तों और नहीं, और ये सेफ हो रहा है। और ये हमारी कुछ जापानीज़ सी आ गई है, मेन मेन्यू जापानीज़ में लिखा हुआ है। और स्टार्ट कर लेते हैं न्यू गेम। इसको दोस्तों शायद हम ऑनलाइन भी खेल सकते हैं क्योंकि वो वहाँ पर नेट का साइन आ रहा था। कुछ इस तरह का दोस्तों इंटरफेस है। होल्ड ए टू स्प्रिंट। और दोस्तों ये साइड पर ड्रैगन घूम रहा है, इसका मतलब है कि ये लोडिंग हो रही है। तब तक दोस्तों आप इस वीडियो को एक लाइक ठोको और कमेंट करके बताओ कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगती हैं, और सब्सक्राइब करना मत भूलना और ऐसी वीडियोस के लिए। और दोस्तों काफ़ी टाइम लग रहा है इसमें। और दोस्तों ये हो गया। और ये गेम का अरे नहीं तुम लड़कियों में लेते हो। और ये दोस्तों कुछ गेम का इंटरफेस दिखा रहे हैं। और स्लीपिंग लोग सब पढ़ सकते हैं। OK，各單位準備，我睇出佢。你足球會先先好啊。I'm not fucking flying. Relax, old fool. We're on the same side, remember? और दोस्तों अगर ग्राफिक्स की बात करें तो अभी गेम स्टार्ट होगी तो ग्राफिक्स आप भी देख सकते हैं, मैं भी देखूंगा। गेम का इंटरफेस तो कुछ अच्छा लग रहा है।揾人截住佢啦！細路唔好亂嚟啊！ अजीब ही चाइनीज में बोल रहे हैं, लेकिन आपको इंटरफेस को करना पड़ेगा। दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस है। और दोस्तों पुलिस आ गई है, शायद हमें दौड़ना होगा। और दोस्तों ग्राफिक्स आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह के ग्राफिक्स हैं। हम दौड़ रहे हैं, काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स वैसे इसके। और दोस्तों ये पीसी के लिए भी आप इसको पीसी में भी डाउनलोड करवा सकते हैं। और यहाँ हमें जंप करनी है। अरे वाह दोस्तों गेम तो काफ़ी अच्छी है।
हम दौड़े हैं क्योंकि हमारे भी जो पुलिस पड़ी हुई है आ रहा है फॉलोनेस, आप भी देख सकते हैं। और दोस्तों इसी जम पे इस बंदे को लाइक दे दो। और दोस्तों हमने इसको मारा, काफ़ी अच्छा ग्राफिक्स है और पार्कर भी काफ़ी अच्छा है इस गेम का। और ये देखें दोस्तों, अरे नहीं दोस्तों हम तो नीचे गिर गए, लेकिन कोई बात नहीं, भाई जा रहे हैं। और दोस्तों एक हमारे दोस्त को पुलिस ने पकड़ लिया और हम दौड़े हैं और आ रहा है दोस्तों कीप रनिंग। इधर तो डांस पार्टी चल रही है। और दोस्तों यहाँ पर भी पुलिस, अरे नहीं हमें भी पुलिस ने पकड़ लिया। और दोस्तों शायद ये भी ओपन वर्ल्ड ही है, क्योंकि मैं इसको फर्स्ट टाइम खेल रहा हूँ, इस वजह से मुझे कुछ ज़्यादा पता नहीं है। शायद ये ओपन वर्ल्ड है और ग्राफिक्स तो कुछ अच्छे हैं कुछ नहीं अच्छे, ठीक ही हैं। और दोस्तों हम जेल में, ये है दोस्तों, शायद दोस्तों हमारा दोस्त मिल गया। Kids anymore. Whatever, man. Ask anyone. Jackie Ma still looks good. Jackie Ma is still the same old. Good to see you. और दोस्तों अभी तक इंटरफेस ही चली जा रहा है, क्यों इतनी वीडियो लंबी हुई है, कोई बात नहीं। और दोस्तों ये हो गया है इसकी, और ये मुझे लग रहा है एक बंदा कुर्सी के साथ बंदा हो। दोस्तों ये तो हम ही हैं। Seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that? You must be a very dangerous. और दोस्तों शायद अब हम खेल पाए। और दोस्तों फिर से लोडिंग हो रही है और सेविंग भी हो रही है। और दोस्तों स्टार्ट हो गई है। मुझे लग रहा है दोस्तों हम जेल से बाहर आ चुके हैं। और दोस्तों हमारी गेम स्टार्ट हो चुकी है और ये बिल्कुल जैसा मैंने सोचा था, ये ओपन वर्ल्ड है और ग्राफिक्स आप क्या कर सकते हैं, बहुत अच्छे ग्राफिक्स हैं। तो दोस्तों ये इसको हमें फॉलो करना है, इसका नाम है जैकी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को, और कमेंट करके बताएं मुझे वीडियो कैसी लगी। और म्यूज़िक काफ़ी अच्छा आ रहा है, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।